हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाने वाले हो या आपका रीटाइपिंग होने वाला है केवीएस में। ठीक है, तो इस टॉपिक के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। सबसे पहले आपको आपका एडमिट कार्ड चेक करना है प्रॉपरली। ठीक है, जब भी इसके एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएंगे तो वीडियो आ जाएगा, आपको अपडेट मिल जाएगा। बट आपको आपका एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ आपको संभाल कर रखना है और आईडी प्रूफ का जेरोक्स आपके पास में होना चाहिए और 2 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपके पास में रखना है। ठीक है, उसके बाद में जब आप सीट पे आपके बैठोगे तो आपको सीटिंग कंफर्टेबिलिटी देखना है। ठीक है, आपका सीट और कीबोर्ड जो है उसके बीच में जो डिस्टेंस होता है, आप कंफर्टेबल महसूस कर रहे हो या नहीं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप जो है ढंग से बैठे हो, प्रॉपरली बैठे हो, आप कंफर्टेबल हो या नहीं हो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे भी जो है आपकी स्पीड पे असर पड़ सकता है। अगर आप कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहे हो आपके दिए हुए सीट पर, तो जो है आप वहाँ पे इन्विजिलेटर जो होंगे तो उनको कह के जो है सीटिंग अरेंजमेंट आपका जो है कंफर्टेबल करवा सकते हो या आपका सीट जो है चेंज करवा सकते हो। ठीक है, अगर आपको कोई दिक्कत हो रही होंगी तो। ठीक है, नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि नो योर कीबोर्ड। जो भी आपको कीबोर्ड अवेलेबल कराया जाएगा उसको आपको अच्छे से चेक करना है। A to Z कीज़ आपको चेक करना है और 1 to 0 जितने भी आपके न्यूमेरिकल्स होते हैं वो सारे कीज़ आपको चेक करना है। इवन अल्टर, शिफ्ट, कैप लॉक सब आपको चेक करना है। कॉमा, फुल स्टॉप, ये सारे कीज़ आपको चेक करना है प्रॉपरली। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपके कीबोर्ड को आपको पहचानना है कि वो कीबोर्ड जो है प्रॉपरली फंक्शन कर रहा है या नहीं कर रहा है, की स्टक तो नहीं हो रही है। ठीक है, अगर आपके कीज में अगर कोई प्रॉब्लम होगी, अगर कोई दिक्कत जा रही होंगी तो आप जो है ये प्रॉब्लम आपके इन्विजिलेटर से या फिर जो भी अथॉरिटी पर्सन वहाँ पे होगा अवेलेबल, तो उनसे आपको डिस्कस करना है और आपके कीबोर्ड को जो है रिप्लेस करवा लेना है। ठीक है, अगर रिप्लेस किया हुआ कीबोर्ड भी अगर उसी तरीके से अगर होगा, अगर वेल फंक्शन नहीं होगा, स्टक कर रहा होगा, तो उसको भी आप जो है रिप्लेस करवाइए। जब तक कि आप सेटिस्फाइड ना हो तब तक कि जो है आपको कोई भी डिक्लेरेशन फॉर्म को जो है यस नहीं करना है। ठीक है, आपको सबसे पहले सेटिस्फाइड होना है आपके कीबोर्ड से। अगर आपका कीबोर्ड वेल फंक्शन है तभी जो है आप जो है नेक्स्ट प्रोसेस में यहाँ पे जाओगे। जब आपकी टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो जाएगी तो सबसे पहले आपको कॉन्सेंट्रेट करना है। आपको जो दिया गया पैसेज है तो उसके ऊपर आपको कॉन्सेंट्रेट करना है, उस वर्ड पे आपको फोकस करना है जिस वर्ड को आपको टाइप करना है। एक्यूरेसी आपको यहाँ पे मेंटेन करना होगा। जितनी ज़्यादा एक्यूरेसी होगी उतना ही बेनिफिट आपको आगे चल के होने वाला है। और आपको रिदम बनाते हुए यहाँ पे टाइप करना है। आपको कंसंट्रेशन, एक्यूरेसी और रिदम बनाते हुए चलना है। जो भी नॉइस हो रहा है उसके ऊपर आपको ध्यान नहीं देना है। आपको ध्यान देना है आने वाले जो 10 मिनट होंगे आपके टाइपिंग के, आपको जो पैसेज दिया गया है और जो स्पेस अलॉट किया गया है जहाँ पे आपको टाइप करना है, जो वर्ड आपको दिख रहा है उस वर्ड को आपको एक्यूरेटली टाइप करना है। ठीक है, ये स्टेप होने के बाद में आपको फाइनल सबमिट कर देना है। आपका जैसे ही टाइम ओवर हो जाएगा, ऑटो सबमिट भी हो जाता है और कहीं कहीं पे जो है मैन्युअली भी सबमिट करना होता है। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है। एडमिट कार्ड एंड आईडी प्रूफ आपके पास में होना चाहिए विद 2 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और उसका जो है आपके पास में जेरोक्स भी होना चाहिए। सीटिंग कंफर्टेबिलिटी देखना है आपको। नो योर कीबोर्ड, आपका कीबोर्ड को आपको पहचानना है कि किस तरीके से है। कॉन्सेंट्रेट करना है, एक्यूरेसी और रिदम पे ध्यान देना है और फाइनली टाइम ओवर होने के बाद में आपको ऑटो सबमिट या फिर फाइनल सबमिट आपको करना होगा। तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है जब भी आपका टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है। तो ये था गाइस एक छोटा सा वीडियो। थैंक यू वेरी मच गाइस फॉर वॉचिंग द वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट and subscribe the channel for more related videos. Thank you very much.